नमस्कार दोस्तों, कदम एग्रो फार्म महाराष्ट्र। इस जगह से हम ये वीडियो बनाते हैं। आपको बोर का कोई क्वांटिटी में चाहिए माल तो आप रुद्र बोर गोट फार्म पाली जगह आ सकते हो। आपको सातारा डिस्ट्रिक्ट में कराड़ के नज़दीक ऐसे आपको बोर के मेल फीमेल मिल जाएंगे। स्टर्ड, सेमी स्टर्ड, प्रीमियम क्वालिटी के, इंपोर्ट लाइन के भी किसी को चाहिए तो आप संपर्क कर सकते हो या आपको अच्छी क्वालिटी का माल मिल जाएगा। तो ये मैं शॉर्ट में दिख रहा हूँ, उनका नंबर दिया है। तो दोस्तों आप उनके साथ कॉन्टैक्ट करिए। आप जो स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है उस नंबर पे आप कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हो। आपको मैं अभी रुद्र गोट फार्म आप नेट पे सर्च करो, आपको बहुत जगह मिल जाएंगे।